क्या सच में एक चुंबक का मदद से ताला को खुला सकता है? आज ये बंदे को टिकटॉक देखते देखते ऐसा ही प्रकार का वीडियो देख जाता है। मजे की बात तो ये है कि बेचारे ये भाई का दादाजी ये भाई के लिए एक कीमती तिजोरी छोड़कर रखे थे, पर ये तिजोरी ताला के कारण से खोलने को दिक्कत होती थी। वीडियो के मुताबिक ये बंदा बाजार से बहुत सारे चुंबक खरीद के ले आता है। क्या सच में चुंबक की मदद से ताला खुलेगा या नहीं? ये बंदा चुंबक को ताला में लगा तो देता है, पर आगे बढ़ने से पहले अगर आपको भी ये कसम देने वालों से गुस्सा आती है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी शुभ नाम कमेंट में लिख दीजिए। और दोस्तों, जब चुंबक ताला में नजीक होती है तब ताला खुल जाती है।